हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं एकदम स्ट्रीट स्टाइल पाव भाजी, वो भी घर पे ही। बहुत ही टेस्टी लगती है ये और बहुत आसानी से घर पे बन भी जाती है। चलिए शुरू करते हैं हम अपनी रेसिपी। इसके लिए हमने कुछ सब्जियां ली है, जैसे गोभी, बीन्स और आलू, शिमला मिर्ची, गाजर, चुकंदर, टमाटर और मटर। इन सबको हम कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और साथ ही इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। पानी आप कम ही ऐड कीजिएगा, क्योंकि सब्ज़ी भी जब बॉईल होती है तो खुद का पानी रिलीज़ करती है। साथ ही हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे, कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे गैस पे चढ़ा के लो फ्लेम पे 3 सीटी होने तक पकने देंगे, क्योंकि हमें सब्जियों को गलाना है। तब तक हम हमारा मसाला तैयार कर लेते हैं। मैं घर पे ही बनाती हूँ इसका मसाला, तो इसके लिए मैंने ये कुछ मसाले लिए हुए हैं। इसको ड्राई रोस्ट करके मिक्सर जार में डाल के हम पीस लेंगे। देखिए तैयार है हमारा पाव भाजी का मसाला। चलिए अभी हम हमारी सब्जियों की तरफ चलते। 3 सीटी हो गई थी, कुकर का ढक्कन खोल लेंगे और सब्जियों को हम मैशर की हेल्प से मैश कर लेंगे। अब हम इसमें तड़का लगाने के लिए तैयार करते हैं। तो इसके लिए पैन में हमने बटर ऐड किया हुआ है, बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। इसको हम थोड़ा सा तेल डाल के भून लेंगे। अभी इसमें हम बेसिक मसाले हमारे ऐड करेंगे और इसे 2 से 3 मिनट तक पका लेंगे हम। और साथ ही हम इसमें बॉईल वाली जो हमारी वेजिटेबल्स थी वो ऐड कर देंगे। 1 चम्मच नमक ऐड करेंगे हम। नमक हमने बॉईल करते टाइम भी सब्जियों में डाला था, इसलिए हम 1 ही चम्मच नमक ऐड कर रहे हैं। देखिए कितना अच्छा बना है ना हमारा भाजी, और देखिए इसका कलर भी कितना प्यारा आया है। अब इसमें धनिया डाल देंगे हम और साथ ही आधा नींबू का रस ऐड कर देंगे हम। देखिए तैयार है हमारी भाजी। चलिए अब हम पाव सेक लेते हैं। इसके लिए पाव को ऐसे बीच से कट कर लेंगे हम। तवे में तेल लगाएंगे, थोड़ा सा पाव भाजी मसाला डालेंगे और उसके ऊपर पाव को रख के इस तरीके से सेक लेंगे। अलटते पलटते दोनों साइड से सेक लेंगे तो तैयार है हमारी स्ट्रीट स्टाइल पाव भाजी घर पे ही। बहुत टेस्टी लगती है। एक बार आप हमारी रेसिपी से ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमारे वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच।